ये बस हाँ ओके स्मॉल बस है। आ केड़ी बस है? कलर केड़ा है? पिंक नहीं होंदा पता, वाइट होंदा है। हाँ चलो लाओ साइड ते इहनूं करके। ठीक है जी। हुण रेड ट्रैक्टर केड़ा है? रेड है ना? हाँ केड़ा ट्रैक्टर है तेरा? नहीं नाम की है ट्रैक्टर का? स्वराज 855। चलो ये की है अपना? केड़ा? तेल वाला? हाँ चलो तेल वाला नहीं, धनिया थोड़ी पानी ज्यादा आंदा नहीं, थोड़ी दूर थोड़ी पूछ ज्यादा आंदा इधर दी ठीक है। चलो दूसरा ट्रैक्टर ले आओ, दूसरा ट्रैक्टर लेके आओ। ये भी स्वराज 855 है, ये ओल्ड मॉडल है ना? सारे खड़ाते केड़े केड़े ने? ग्रीन केड़ी बस दी? एदी स्मॉल दी, कबड्डी दी? चलो ठीक है। बोल दो बाय बाय, बोल दो सारा।